अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, YouTube की वीडियोस के लिए कॉपीराइट फ्री फ़नी साउंड्स आप कहां से डाउनलोड करोगे जिनके ऊपर कोई कॉपीराइट क्लेम भी नहीं है और जो आप अपनी हर वीडियो में चाहे एक ही साउंड को यूज़ करो तो कोई मसला भी ना आए। तो आपने प्ले स्टोर से सिर्फ ये एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, ये वाली, ठीक है, कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट। प्ले स्टोर पे आप सर्च करेंगे तो ये वाली एप्लीकेशन आपके सामने आएगी, ठीक है। इस एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद अब मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, ये जितने भी आप साउंड देख रहे हैं, ठीक है, ये प्ले साथ में डाउनलोड का ऑप्शन है। मैं आपको यहाँ पे कोई साउंड जो है ना प्ले करके दिखा देता हूँ। ये देखें, अब देखें जी, इसी तरह के यहाँ पे आपको बहुत से साउंड मिल जाते हैं जो कि आप अपनी हर वीडियो में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये देखें, जिस साउंड को आपने प्ले किया, अगर आप उसको डाउनलोड करना चाहते हो अपने मोबाइल की गैलरी में, तो यहाँ पे ये देखें डाउनलोड का ऑप्शन है, इसको आपने क्लिक कर देना है और वो साउंड आपके मोबाइल की फाइल्स में आ जाएगा, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, इसमें बहुत से साउंड है जो कि आपको यूट्यूब की वीडियोस में नज़र आ रहे होंगे, ठीक है। ये देखें, ये देखें, अच्छा मैं आप तरीका तो बता चुका हूँ, एक चीज़ एंड पे बताना चाहता हूँ। यहाँ पे अगर आप कोई भी साउंड लेते हैं तो आप अपने वीडियो में यूज़ करते हैं तो आप टेंशन फ्री होके इस एप्लीकेशन की साउंड्स को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसके ऊपर कोई किसी किस्म का कॉपीराइट क्लेम नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप किसी भी तरह का फ़नी साउंड डाउनलोड करते हो तो आपको मिलता है, ठीक है। क्योंकि इस एप्लीकेशन से ही ज़्यादातर ये जो फ़नी वीडियोस बनाते हैं ना यूट्यूबर, वो इसी एप्लीकेशन से ही साउंड लेते हैं। तो वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब वो तो आपने कर दिया होगा, अगर आपने अभी तक नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। शुक्रिया।